मारुति आप सबका वेलकम करती हूँ। तो फ्रेंड्स, जो मेरी आज की वीडियो है वो है इंटरव्यू रिलेटेड। इसमें मैं आपको दो तरह की इंटरव्यूज़ में डिफरेंसेस बताऊंगी और आपको ये बताऊंगी कि आपको किस तरह से जाना चाहिए और आपको किस तरह की प्रिपरेशंस करनी चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल, ये जो मेरी है इंटरव्यू, इसमें ये है एम्बेसी इंटरव्यू। अगर आप किसी ओवरसीज़ कंट्री के लिए ट्राई कर रहे हैं, कोई यूएसए, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप कंट्रीज़ के लिए, तो आपको किस तरह से प्रिपेयर होकर जाना चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है, आपको डॉक्स अपने प्रॉपर जो है वो फोल्डर में रेडी रखने चाहिए। और जो आपकी इंटरव्यू से पहले, आपको 1 या 2 दिन पहले आपको ऐसा होटल लेना चाहिए दिल्ली में या कहीं भी अगर आपकी इंटरव्यू है, कि वो होटल जो आपका एम्बेसी से बिल्कुल पास हो, क्योंकि आपको पता ही है दिल्ली में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक रहता है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है पहुंचने में। तो आपको 1 घंटा पहले तो पहुंचना ही चाहिए एम्बेसी में, और विद प्रॉपर डॉक्स। लाइक उसमें आपका पासपोर्ट हो जाएगा, एकेडमिक्स हो जाएंगे, स्पॉन्सरशिप लेटर अगर कोई बाहर से आपको भेज रहा है वो हो जाएगी, आपके इनकम प्रूफ हो सकते हैं, उसमें स्पॉन्सर के जो इनकम प्रूफ होते हैं वो होते हैं, और अपॉइंटमेंट लेटर होता है। जो भी आपका एजेंट जो है वो आपको बता देगा, ट्रैवल एजेंट, कि आपको कौन कौन से प्रूफ आपको साथ में लेकर जाने हैं। उसके बाद जो है कि आपको किस तरह के आपको ड्रेसिंग सेंस चाहिए। आप फॉर्मल अगर वे से जाते हैं तो वो बहुत अच्छा रहेगा। आप अगर जेंट्स हैं तो आप कोई शर्ट पहन सकते हैं ऑफिशियल, उसके साथ में पैंट पहन लीजिए, ब्लैक शूज़ पहन लीजिए, ब्लैक जो बूट्स आते हैं फॉर्मल वाले वो। और अगर आप गर्ल हैं तो फिर आप कोई शर्ट पहन के जा सकते हैं। ज़्यादा आपको बिल्कुल स्टाइलिश दिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक इंटरव्यू है। तो यहाँ पर आपकी मैं मानती हूँ कि आपकी लाइक आउटर जो क्वालिटीज़ है वो भी आपकी रखती हैं, बट इनर जो है आपकी क्वालिटीज़, अगर आप वहाँ जाकर बोलोगे नहीं, अगर आपको इंग्लिश में कोई आंसर नहीं देना आएगा, तो वो बिल्कुल ही आपका ज़ीरो हो जाएगा। इसलिए जो है, जो आपको ट्रैवल एजेंट ने बताए होंगे, अगर आपका टूरिस्ट वीज़ा है तो आपको कौन कौन से क्वेश्चन रेडी करने हैं, स्टडी वीज़ा है उसके लिए मोस्टली आपको जो, अगर आप स्टडी वीज़ा पे जा रहे हो, आपको अपने कॉलेज के बारे में पता होना चाहिए। वो ये कंफर्म करते हैं कि स्टूडेंट रियली जो है वो जेन्युइन स्टूडेंट है, वो स्टडी के लिए जा रहा है कि नहीं जा रहा है, कॉलेज की लोकेशन, कॉलेज का कॉन्टैक्ट नंबर, कॉलेज का ईमेल एड्रेस, और उसके बाद में कॉलेज की वेबसाइट, और कॉलेजेस में कौन कौन से कोर्स प्रोवाइड है। जितना आप अपने कॉलेज के बारे में बताएंगे उनको ये क्लियर होगा कि सच में आप पढ़ने जा रहे हैं। उसके बाद में कि आपको स्पॉन्सर कौन कर रहा है, लाइक आपका खर्चा कौन उठा रहा है, उसकी एनुअल इनकम, उसकी मंथली इनकम, इनकम के प्रूफ्स, और क्या वो आपको आगे वहाँ पर पढ़ा पाएंगे आपके पेरेंट्स। ये आपको आंसर वेल प्रिपेयर होना चाहिए। और जो भी आपका आंसर वो ऑनेस्ट होना चाहिए, कोई भी झूठ मत बोले, जो रियलिटी है वो बताएं कि हाँ मेरे फादर की इतनी इनकम है, वो मुझे सपोर्ट कर पाएंगे। उसके बाद में आ जाता है आपका कि आपकी इंट्रोडक्शन, अगर वो आपसे पूछें तो वो आपकी इंट्रोडक्शन ऐसी होनी चाहिए। उसके बाद उनको ये श्योरिटी चाहिए कि आप अपनी कंट्री में वापस आओगे कि नहीं आओगे। ये होता है आपका टूरिस्ट वीज़ा में और स्टडी वीज़ा में। टूरिस्ट वीज़ा के लिए ये होता है कि आपका रीज़न वहाँ जाने का क्या है, और आपको स्पॉन्सर कौन कर रहा है, स्पॉन्सर क्या करता है वहाँ पर, कि कौन सी कंट्री में आप जा रहे हो और आपका पर्पस क्या है। ये डिफरेंसेस होते हैं टूरिस्ट वीज़ा इंटरव्यू में और स्टडी वीज़ा इंटरव्यू में। उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर कोई अपने कैबिन क्रू की इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके जो क्वेश्चंस हैं वो डिफरेंट हो जाते हैं। उसमें जो है आपकी पर्सनालिटी देखी जाती है, पूरी आपकी इंट्रोडक्शन है, आपकी इंट्रोडक्शन पे सब कुछ डिपेंड करता है। डिफरेंट राउंड्स होते हैं, ग्रुप डिस्कशन राउंड भी हो सकता है, इंडिविजुअल भी हो सकती है। उससे पहले आपका BMI होता है, तो मेक श्योर जिस भी आप इंस्टीट्यूट में हैं उनको आपको पहले ही बता देना चाहिए कि आपका वेट जो है, आपकी हाइट, दोनों चीज़ें मैच करती हैं कि नहीं। इंटरव्यू से पहले ही आप ये ध्यान रखकर चलिए कि आपकी जो हाइट है वो रिक्वायरमेंट्स में आती है कि नहीं, वेट जो है मेरा ठीक है कि नहीं, आपको लूज़ करने की ज़रूरत है कि गेन करने की ज़रूरत है। उसके बाद में जो आपकी इंट्रोडक्शन है वो बहुत ही ज़्यादा कंसीडर की जाती है, और बाद में आपसे ये पूछा जाता है कि आप कैबिन क्रू क्यों बनना चाहते हैं। इससे अलावा जो है, वो जो क्वेश्चन पूछेंगे कि हमारी एयरलाइन के बारे में आप बताओ, जिस भी एयरलाइन में आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं उस एयरलाइन के बारे में आपको पूरा पता होना चाहिए। और आपको रिज्यूम लेके जाना है, और पासपोर्ट लेके जाना है, और आपको कोई भी अपने प्रूफ्स की ज़रूरत नहीं है। तो वेल प्रिपेयर होके जाइए, वेल ग्रूम्ड होके जाइए बॉयज़ एंड गर्ल्स, तभी आप कैबिन क्रू के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, क्योंकि इसमें आपकी ग्रूमिंग बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। और टाइम से पहले पहुँचिए। अगर आप दिल्ली या कहीं भी जा रहे हैं तो वेन्यू आप पहले अपना देखिए और उस हिसाब से पहले पहुँचिए। तो मैं होप करती हूँ कि जो मेरी वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो ऐसे मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए फ्रेंड्स। थैंक यू।